देख सकते हैं हमारे पास आया हुआ था सेटअप बॉक्स, तो इसकी हमने सप्लाई को चेंज कर दिया है। इसमें छोटा सा फॉल्ट था। फॉल्ट क्या था कि इसमें 3.3 वोल्टेज नहीं ही बन रही थी, तो हमने इस वाली सप्लाई को निकाल दिया है। तो आपको इस सप्लाई को रिपेयरिंग करना हो तो आप कमेंट कर लेना, तो हम आपको स्टेप बाय स्टेप बता देंगे। और इसमें चैनल भी फंस के चल रहे थे, यानी वीडियो फंस के चल रहे थे। और लाइक करें, हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, और आप कमेंट करना मत भूलना। तो हमने इस सप्लाई को चेंज कर दिया, अब ऐसी समस्या दोबारा नहीं आएगी, सालों साल तक चलेगी। लाइक करें, शेयर करें।